लेटाओ, चलो लेटाओ, डाकू वाली कहानी सुनेंगे। ये देखो, एक गांव था, हाँ। उसमें गांव में कौन रहता था पता है? डाकू। डाकू, काले रंग का डाकू रहता था। वो काले कपड़े पहनता था। एक दिन क्या हुआ, वो डाकू घोड़े पे आया। कैसे आया? टिकड़ी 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 टिकड़ी, हाँ, टिकड़ी टिकड़ी करते हुए घोड़े पे आया गांव में। उसके घोड़े का नाम था सांभा। क्या नाम था? टामा। सांभा। और डाकू का क्या नाम था? काला। गब्बर सिंह। गब्बर। मम्मा का नाम था गब्बर सिंह। मम्मा का नाम था गब्बर सिंह। हाँ, मम्मा भी तो है डाकू। बसंती, मैं ही डाकू हूँ। गब्बर सिंह। हाँ, तो गब्बर सिंह अपने घोड़े पे आया और बोला, गांव वालों, लाओ मुझे कुछ खाने को दो। गांव के सब लोग डरते थे उनसे, लेकिन गांव में रहती थी प्राबी। कौन रहता था? भाभी। कौन है प्राबी? चिकू। हाँ, तो गांव में प्राबी रहती थी। प्राबी के पास थी एक बहुत बड़ी तलवार। कितनी बड़ी तलवार थी? बहुत हाँ, बड़ी। और बहुत बड़ी तलवार थी। और प्राबी डाकुओं को उससे मारती थी। अब डाकू ने कहा गब्बर सिंह ने कि बताओ जय और वीरू कहाँ हैं? कहाँ है जय और वीरू? तो जय और वीरू तो डर गए। उनने कहा अब हमें गब्बर सिंह मार देगा, अब क्या करें? तभी ठाकुर लेके आया अपने दोनों हाथों से। ठाकुर के तो दोनों हाथ थे ही नहीं, लेकिन वो अपने दोनों हाथों से तलवार लेके आया और प्राबी को दे दी। और प्राबी से कहा, प्राबी, अरे ओ प्राबी, जाओ इन डाकुओं को ख़त्म कर दो। फिर प्राबी ने क्या करा, अपनी तलवार उठाई। प्राबी कैसी है? स्ट्रॉन्ग। कैसी है? एकदम। हाँ, स्ट्रॉन्ग प्राबी ने अपनी तलवार उठाई और भागी गब्बर सिंह के पीछे। टिकड़ी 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 टिकड़ी। प्राबी घोड़े पे बैठ के भागी और गब्बर सिंह आगे आगे, टिकड़ी टिकड़ी टिकड़ी, और प्राबी पीछे पीछे, टिकड़ी टिकड़ी टिकड़ी। और प्राबी ने गब्बर सिंह के अड्डे पे जाके धप्पा दे दिया। क्या दे दिया? धप्पा दे दिया। धप्पा दे दिया। तो गब्बर सिंह रोने लगा, कहने लगा मुझे मत मारो, मुझे मत मारो। प्राबी ने कहा, गब्बर सिंह, आज के बाद अगर तूने मेरे गांव के लोगों को परेशान किया तो मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं। क्या नहीं करूंगी? छोड़ूंगी नहीं। छोड़ूंगी नहीं। तभी प्राबी आ रही थी वहाँ से अपने घोड़े पे बैठ के जंगल से। तो जंगल में मिला प्राबी को एक शेर। कौन मिला? एक भाभी को मिला टंका। शेर मिला, लॉयन। और शेर क्या कर रहा था? रो रहा था जंगल में। तभी प्राबी ने कहा कि अरे ओ जंगल के राजा शेर, तुम क्यों रो रहे हो? क्या कहा? ओए। हाँ, तो शेर ने कहा, मैं क्या बताऊँ प्राबी, मेरे हाथ में कांटा चुभ गया है, अब इस कांटे को निकाल दो। प्राबी ने कहा बस इतनी सी बात। प्राबी ने शेर के कांटा निकाल दिया। क्या निकाल दिया? काटा। शेर बहुत खुश हुआ और बोला कि प्राबी, आज से तुम मेरी दोस्त हो। आज के बाद अगर तुम्हें कोई तकलीफ़ दे, तुम कभी परेशान हो तो मुझे याद करना, मैं तुम्हारी रक्षा करने के लिए आऊँगा। ठीक है? फिर प्राबी आगे बढ़ी जंगल में। जंगल में देखा उसने एक पेड़ पे मछली बैठी हुई है। कौन बैठा है? पति। मछली बैठी, बहुत बड़ी व्हेल मछली। अब मछली ने गुस्से में प्राबी को निगल लिया, करके खा लिया। कैसे खा लिया? करके करेगा। लेकिन प्राबी थी बहादुर। प्राबी मछली के पेट के अंदर चली गई। अब प्राबी को समझ नहीं आ रहा था कि मैं निकलूं कैसे, लेकिन प्राबी छोटी थी और छोटा अच्छा चाकू रखती थी अपने पास, इतना बड़ा। कितना बड़ा? इतना बड़ा। हाँ, प्राबी ने फटाक से अपने पैंट में से चाकू निकाला और मछली के पेट में बनाई खिड़की। टिचिक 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 टिचिक, खिड़की बना के और प्राबी निकल गई बाहर। कैसे निकल गई? खिड़की बना के। लेकिन बाहर गब्बर सिंह प्राबी का इंतज़ार कर रहा था। गब्बर सिंह ने प्राबी को पकड़ लिया
और 10 दिन तक रखा जेल में। कितने दिन तक? गब्बर 10 दिन तक। करते और 10 दिन बाद प्रावी को भूखे शेर के सामने छोड़ दिया। अब शेर को तो बहुत भूख लगी थी 10 दिन से, तो शेर आया, उसने देखा प्रावी को, तो गब्बर सिंह ने सोचा कि भाई अब तो ये शेर प्रावी को खा जाएगा। लेकिन वो शेर आया और प्रावी के पैर चूमने लगा, प्यार करने लगा प्रावी को। तो गब्बर सिंह चौंक गया। गब्बर सिंह ने कहा, अरे ओ शेर खान, तू इतने दिन से भूखा है, प्रावी को खाता क्यों नहीं? तो प्रावी भी अचंभित। तभी शेर ने कहा, प्रावी क्या तुम मुझे पहचानती हो? मैं वही शेर हूँ जिसके हाथ से तुमने कांटा निकाला था। तो फिर प्रावी बहुत खुश हुई। तो प्रावी ने कहा, शेर अब जो तुम मेरे साथ करने आए थे वो इस गब्बर सिंह के साथ करो। और शेर ने हमला कर दिया गब्बर सिंह के ऊपर, और गब्बर सिंह को शेर ने खा लिया। अब कहानी हो गई ख़त्म। अब प्रावी करेगी निन्नू। क्या करेगी? हाँ चलो, आइज़ क्लोज करो, सही से क्लोज करो, आइज़ क्लोज करो, चलो।